बिल्ली क्या तुम गाजर खाती हो? नहीं, मैं गाजर नहीं खाती। शेर क्या तुम गाजर खाते हो? नहीं, मैं गाजर नहीं खाता। खरगोश क्या तुम गाजर खाते हो? हाँ, मैं ही गाजर खाता हूँ। ओस क्या तुम मछली खाते हो? नहीं, मैं मछली नहीं खाता। बिल्ली क्या तुम मछली खाती हो? नहीं, मैं मछली नहीं खाती हूँ। शेर क्या तुम मछली खाते हो? हाँ, मैं ही मछली खाता हूँ। वह कौन खाता है? अगर आप जानते हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जरूर बताएं।